हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल म्यूजिकल लाइफ में। और आप सभी लोग कैसे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, हम लोगों की न्यू नॉइस फिनिशिंग वीडियो आ गई एक और। देख सकते हैं मैं कंटिन्यू नॉइस फिनिशिंग कर रहा हूँ अंजलि की, ये देख सकते हैं आप लोग। और अंजलि भी करेगी। चलो मैं आप लोगों को थोड़ा सा पिगी नॉइस करके और जूम करके पास से दिखाता हूँ बिल्कुल। तो आप लोग फ्रेंड्स देख सकते हैं, आप लोगों को काफ़ी पास से दिखा रहा हूँ। तो देखिए मैं काफ़ी पास से नॉइस फिनिशिंग करूँगा अंजलि की, ये देख सकते हैं। चलो अंजलि अपने हाथ से करो। देखिए फ्रेंड्स, अब अंजलि अपने हाथ से करने वाली है और मैं काफ़ी पास से आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं। और थोड़ा सा नॉइस पिगी करके भी अंजलि दिखाएगी अभी थोड़ी देर में आप लोगों को। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, थोड़ा सा नेटा निकला हुआ है और पास से जूम करके मैं और आप लोगों को दिखा रहा हूँ और पास से। अब मैं नॉइस स्नेचिंग करने जा रहा हूँ इसी के साथ में। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैं नॉइस स्नेचिंग कर रहा हूँ अंजलि की। अब मैं इस वाले छेद में भी करने वाला हूँ अभी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इधर वाले में भी मैं कर रहा हूँ कंटिन्यू। और मैं काफ़ी पास से आप लोगों को जूम करके दिखाने वाला हूँ। और अब अंजलि अपने हाथ से करेगी, ये देखिए फ्रेंड्स, अंजलि अपने हाथ से कर रही है। मैं काफ़ी पास से आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा सा नॉइस पिगी करके दिखाओ। और अब तुम नॉइस फिनिशिंग भी करो साथ में, उंगली भी डाल के दिखाओ उन लोगों को साथ में। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं, ऊपर करके थोड़ा सा चेहरा करो। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कंटिन्यू कर रही है ये देख सकते हैं। थोड़ा सा नेटा बाहर निकला हुआ है और थोड़ा सा मैं करके दिखाता हूँ आप लोगों को। मैं थोड़ा जल्दी करके आप लोगों को दिखाता हूँ, इस वाले में भी जल्दी करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, और मैं थोड़ी सी मैं स्पीकी करके भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। ये देख सकते हैं मैं काफ़ी पास से आप लोगों को जूम करके दिखा रहा हूँ, काफ़ी पास से स्लेजिंग भी करके दिखाऊँगा। ये देखिए फ्रेंड्स, और इधर भी मैं थोड़ा सा आप लोगों को करके दिखाने वाला हूँ। तो थैंक यू फ्रेंड्स।